हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरा इस नया वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज ये जो साइकिल है इसका चेन टूट चुका है। चलते चलते ये बंदे ने तोड़ दिया साइकिल का चेन, तो गिरा दिया साइकिल को। 2-3 बार गिरा भी और चेन फंस भी चुका था यहाँ पे। तो इसको क्या करेंगे, हम चेन जोड़ेंगे और नया लॉक लगाएंगे और दिखाते हैं आपको कैसे चेन जोड़ के और टाइट करना है आपको। देखिए लॉक बेस्ट रहेगा, लेकिन चेन लॉक मेरे पास उपलब्ध है। चलिए चेन लॉक को जोड़ देते हैं, इसमें आसानी होता है, जल्दी हो जाता है फिटिंग। इसको आप यहाँ पे बैग टंगा है तो जल्दी हमको देना है, इसीलिए जल्दी कर रहे हैं। नहीं तो थोड़ा सा उसमें लेट होता है, लेकिन वो फिक्स हो जाता है, चेन टूटने का संभावना नहीं रहता, इसलिए हम लोग इसे कर रहे हैं। आप भी इसे कर सकते हैं अपने घर पे। खोल लीजिए भैया। ये देखिए चेन बहुत ही लूज है, इसको हम टाइट करेंगे। तो मेरा फिटिंग हो चुका है, हम करते हैं चेन को टाइट। लूज नहीं छोड़ना है, लूज छोड़ेंगे तो बराबर गिरते रहेगा, इसलिए हमको चेन टाइट करना है। देखिए कितना लूज है। तो चेन टाइट करने के लिए आपको बहुत ही आसान तरीका से टाइट हो जाता है, ज़्यादा झंझट करने का भी जरूरत नहीं पड़ता है। सबसे पहले आपको एक्सल का नट लूज कर लेना है, उसके बाद चेन जो चाबी रहता है उसको टाइट कर लेना है। ये देखिए टाइट हो रहा है। उधर का भी जैसे इधर टाइट किया, उधर का भी टाइट कर लेना बराबर, ताकि जो ये मेरा चक्का है यहाँ पे एक साइड ना हो, बीच में रहे। बीच में कर लेना हमको, आपके अपने हिसाब से जहाँ बीच आपको लगे वहाँ तक करना है। देखिए उधर का भी नट लूज हो चुका है मेरा। थोड़ा सा चेन चाबी को टाइट कर लेंगे, जैसे बीच आ जाए मेरा। ये देखिए मेरा चेन टाइट कंप्लीट हो चुका है, टाइट हो चुका है चेन। ये देखिए आप देख सकते हैं। तो हमको करना है अब क्या, हमको ब्रेक देखिए यहाँ पर जो है ये सट चुका है पूरा। इसके लिए हमको पीछे थोड़ा सा कर देना है, यहाँ पे जो नट है एक गोल वाला उसको लूज कर देना है। तो एक ब्रेक ऑटोमेटिकली पीछे आ जाएगा। पीछे करके छोड़ देना है, जिस हिसाब से आपको ब्रेक ठीक लगे वहीं पे छोड़ना है। और जैसे सटे है वो अपने हिसाब से करना पड़ेगा आपको। देख सकते हैं यहाँ पे नट लूज हो रहा है मेरा, यहाँ से लूज हो जाएगा, यहाँ पीछे आ जाएगा ब्रेक। इस तरह से आपको भी कर लेना है, जहाँ तक आपको लगे कि ठीक मेरा यहीं तक ब्रेक पकड़ने लगा वहाँ पर आपको छोड़ देना है। इस तरह का वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। हाँ और हाँ